वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। एक और ज़बरदस्त किस्म की वीडियो के साथ आपका भाई आपको वेलकम कहता है। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू आवर एंड अदर व्लॉग। आज बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की एक्टिविटी, इतनी शदीद किस्म की गर्मी है कि मेरा सांस कभी ऊपर जाता है कभी नीचे आता है। मुझे समझ नहीं आ रही कि सांस मैं कहाँ बैठ के लूँ, कोई अच्छी सी जगह मुझे मिल जाए। आज हम कर रहे हैं सर्विस एसी की। एक मेरे भाई है, वो एक मेरे दोस्त है। ये देखो अखबार इन्होंने यहाँ पे बिल्कुल टैट टूट तरीके से उतार दिया। और ये मेरे ओए भाई प्यार से यार, लड़ना नहीं है इसके साथ। ओए होए होए होए, एसी की आवाज़ जब निकालते हो ऐसे लगता है जैसे मेरे दिल को लग रहा हो टक्कर। ये भाई हमारे एसी खोलेंगे, मोहब्बत से इसको उतारेंगे, फिर हम इसको डब्बे में पैक करेंगे। उम्मीद काफ़ी है कि मेरे एसी की सर्विस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर पड़ेगी तो मेरे भाई ये कर देंगे। तो ये दोनों भाई जो है ना यहाँ पे कमाल किस्म की एक सर्विस भाई को देने के लिए आए हैं। आप यकीन करें बहुत सारे दिनों के बाद भाई आपका वीडियो बना रहे हैं। कुछ ऐसी मजबूरियाँ, कुछ मसाइल ऐसे हैं कि हम वीडियो नहीं बना सकते। तो आज की एक्टिविटी हमारी यही डिफरेंट एक्टिविटी है कि हमने एसी की सर्विस करनी है और इसको हमने फुल एंजॉय करना है, जैसे आप लोग अपने अपने घरों में बैठ के कर रहे होते हैं। तो ये फटका इन्होंने यहाँ से खोल दिया, ये डब्बे शब्बे आपके भाई ने यहाँ पे रख दिए हैं। ये भाई हमारे दोनों खड़े हैं और ये मोहब्बत से हमारा खुलूस से काम करें। मैं कोशिश करता हूँ कि जाके किसी ठंडे पानी का बंदोबस्त कर लूँ ताकि इनको पानी पिला के मजीद इनका जो ब्लड प्रेशर का टेम्परेचर है उसको नॉर्मल कर सकूँ। अच्छा गाइस, तो फाइनली आउटर का काम जो है ना हमारे भाई ये कर रहे हैं, सर्विस अंजाम दे रहे हैं। ये एक भाई हमारे ये खड़े हैं, हेलो करने कैमरे के आगे। एक भाई हमारे दूसरे, गर्मी इतनी शदीद है कि क्या करें, बस ना वो मुझे कुछ भी नहीं कह रहे। वो क्या करें बेचारे, वो दिल में ही मुझे कुछ ना कुछ कह रहे होंगे। लेकिन गाइस गर्मी इतनी शदीद है। वो भाई हमारा एसी की स्टोरेज कर रहा है और यहाँ पे हम अपनी व्लॉगिंग कर रहे हैं, हम अपना वीडियोज़ बना रहे हैं। लेकिन हमेशा आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि यार कम से कम हमें लाइक करते रहा करें, कमेंट करते रहा करें। देखिए आप दोस्तों की मोहब्बतें, आपका प्यार है कि भाई का चैनल चल रहा है। यार आजकल व्यूज़ इसलिए कम आ रहे हैं क्योंकि हम डेली बेसिस पे व्लॉग नहीं डाल रहे। तो ये एसी का काम हमारा बड़े वीआईपी तरीके से चल रहा है। फिर इसकी सर्विस होगी, फिर जो जो अपडेट्स होंगी आपको मैं देता रहूँगा। ये तकरीबन अपने मराहिल पे काम चल रहा है। ये भाई हमारे काम को स्पीड से सरअंजाम दे रहे हैं। अल्लाह करेगा इंशाल्लाह काम हमारा बेहतरीन तरीके से हो जाएगा। इसको खोल के फिर नीचे आएगा, फिर इसकी सर्विस की जाएगी, फिर इसको फिट किया जाएगा। ये मोटरसाइकिल यहाँ भाई ने खड़ा दी है, बोड़ी वहाँ लगी है। भाई आपका यहाँ पे बैठा, बताओ यार भाई आपका कैसा लग रहा है दाढ़ी मूछों के साथ? पिंड का चौधरी लग रहा है या कच्ची आबादी का शाहरुख खान लग रहा है? ये बता दो इन दोनों में से क्या लग रहा है। एक चीज़ यहाँ पे इन्होंने उतार के रख दी है, वैसे डब्बे शब्बे यहाँ पे पड़े हैं। तो दूसरी चीज़ खोलने के लिए वो आपको बंदा नज़र आ रहा होगा बाहर से, वो आउटर को खोल रहा है। अच्छा गाइस, ये साफ़ सुथरा करने के बाद सर्विस की हो जाएगी इंशाल्लाह। उसके बाद इसको दोबारा फिट करके चेक करेंगे कि इसकी कूलिंग कितना काम कर रही है। फिर ऐसे ठंडे ठंडे हवा के झोंके महसूस करते हुए पता चलेगा कि हमें मज़ा आ रहा है या नहीं, इनके हाथों में जादू भी है या नहीं। आपका हामी नासिर आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। ऐतल कुर्सी का कड़ा लगा देता हूँ आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भैया जी आराम नाल, भैया जी मैं आवा वीडियो छोड़ दे वहाँ वजनी तो नहीं भैया वाल एक बंदे की में काम में वाल हूँ की में करूँ वाले ना तले ना आप होवे। देखो कोशिश करो, अल्लाह मालिक है। भारी है ना? ये सर्विस शुरू हो गई है एसी की। ये गाइस सर्विस अब हो रही है। पर ऐसे थोड़ा नहीं है गन का।
अच्छा, वो पहले एक बंदे ने सर्विस की थी मामू के घर आके, उसने तो एक एक पुर्जा अलहदा कर दिया था, फुल सर्विस। उसके पास गन भी चेंज नहीं हो गया, पता नहीं। उसका गन भी नहीं आगे कर सकते। गान था इसमें, फिर सर्फ लगाओगे? साथ दे देना, मैं सर्फ ले आता हूँ। अच्छा गाइस, तकरीबन जो है ना हमारी सर्विस यहाँ पे बहुत सारे मराहिल को अबूर कर चुकी है और आधी से ज़्यादा हमारी सर्विस हो चुकी है अभी, लेकिन उन्होंने यहाँ पे फिटिंग करनी है। हमारे भाई तकरीबन बहुत सारा काम कर चुके हैं। इंशाल्लाह जो जो खूबसूरत अपडेट्स होंगी डेफिनेटली तौर पे आप लोगों के साथ मैं शेयर करता रहूँगा। तो आज का खूबसूरत कंटेंट यही था कि हमने दिखाना था एसी की सर्विस, क्योंकि आज बहुत सारे दिनों के बाद आज आपका भाई वीडियो बना रहा है। तो वीडियो बनाने का मकसद यही था कि एक खूबसूरत एक्टिविटी मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। गर्मी खासी तेज़ है, इसलिए वीडियो बनाने में मुझे डिफ़िकल्टी महसूस होती है। ये भाई तकरीबन एसी जो है फिट कर रहे हैं, अब सर्विस एसी हो चुका है।